सर्दियों के मौसम में प्रेगनेंसी टाइम में कई बार खांसी हो जाती है क्योंकि इस टाइम पर आपकी इम्यूनिटी कम रहती है। इसलिए सुबह उठकर आपको गुनगुने पानी में नमक डालकर गरारा करने से काफी फायदा होता है। इसलिए दिन में 2 से 3 बार ये गरारे जरूर करने चाहिए। कोशिश करें कि गुनगुना ही पानी पिए। अदरक वाली चाय या अदरक या तुलसी का रस निकालकर 1 चम्मच शहद में डालकर लेने से भी खांसी में काफी फायदा होता है। और रात में सोते समय 1 चुटकी हल्दी वाला दूध पीने से भी आपको काफी फायदा रहता है और खांसी में भी काफी राहत मिलती है। तो प्रेगनेंसी टाइम में आपको खांसी हो रही है कि नहीं, कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। थैंक यू।